विपुल कफ सिरप सहित 17 जन को गिरफ कला बरगड़ पुलिस। कफ सिरप बिक्री पाई चालाण हेउथुवा बेले काबू कला बरगड़ थाना पुलिस। कोलकाता ठारू कफ सिरप बिक्री पाई चालाण करुथुवा बेले बरगड़ भेडेन रास्ता रे काबू कला पुलिस। दुईटी 4 चकिया गाड़ी और गोटे मोटरसाइकेल जोगे 4475 बोतल कफ सिरप बिक्री पाई निया जाउथला। एही मामला रे पुलिस 17 जन को गिरफ करी कोर्ट चालाण करिथिबा सांबादिक सम्मेलन रे कहिसंती बरगड़ एसपी प्रहलाद सहाय मीना। रेड रे हम बहुत गुड़े जो एसकफ जो अच्छी कोरेक्स से 4475 से 4475 से बोतल सीज करी छी। हमारा टोटल 30टा कार्टून थिला। गोटे पिकअप और गोटे मारुति सुजुकी रे अर्टिगा गाड़ी, दुईटा गाड़ी मझे ये लोडिंग करी के जाउथिले। तो या सहित आम टोटल से स्पोर्ट रु 4 जना को अरेस्ट करके इन्वेस्टिगेशन जे जहाँ जहाँ को से सप्लाई करिवार थिला सप्लाई करुथिले और जो पेडलर अच्छी टोटल 17 जना को एबे जाय अरेस्ट करी छी।